स्वागत है आप सभी का संडे की शाम बंधुओं के नाम के एक नए एपिसोड में। दोस्तों हर संडे हम आपके कुछ इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब देते हैं और साथ ही साथ वीडियो के अंत में कुछ सुपर डील्स के बारे में बताते हैं। दोस्तों आज ढेर सारे सवाल हैं, कौन सा प्रोडक्ट खरीदे, क्या ये डील सही है, क्या इस सेल में हमको ये प्रोडक्ट खरीदना चाहिए, इन सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने के पहले एक इंपॉर्टेंट मैसेज, ये चैनल दूसरे चैनल्स जैसे मोनेटाइज नहीं है। यहां पे आपको एक भी एड देखने को नहीं मिलने वाली जो आपको दूसरे चैनल के वीडियोस में देखने को मिलती है। ये चैनल चल रहा है सिर्फ आपके प्यार की वजह से। अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए कोई भी लिंक से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपका कुछ एक्स्ट्रा नहीं जाएगा, लेकिन इस चैनल की बहुत मदद हो जाएगी। दोस्तों बस यही कहना था। मैं हूं मनु, आपका शॉपिंग बंधु। लगे हाथ शुरू करते हैं। दोस्तों आज रात Amazon प्राइम डे सेल शुरू हो रहा है और इसकी सारी डील्स पे हमने एक डेडिकेटेड वीडियो पहले से ही बनाया हुआ है। जिन लोगों ने नहीं देखा यहां पे कहीं लिंक आ जाएगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। उसी वीडियो पे कई सवाल आए हैं तो उनमें से कुछ सवाल ले लेते हैं। काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। यहां पे सुमन जी पूछ रहे हैं, हेलो सर मुझे एक 50 इंच 4K टीवी लेना है, बजट है 50,000 का, सैमसंग क्रिस्टल 4K लेने का सोच रहा हूं, क्या ये बेस्ट होगा या कोई ऑल्टरनेटिव है, प्लीज रिप्लाई। देखिए 50,000 में 50 इंच टीवी, आपका बजट काफी अच्छा है। सैमसंग क्रिस्टल AUE70 आपको अच्छा एक्सपीरियंस देगी, नो डाउट। लेकिन अगर आप के व्यूइंग एंगल्स वाइड हैं, यानी कि आप कोनों से बैठ के टीवी देखते हैं, तो आपको VA पैनल इतना सपोर्ट नहीं करेगा, उसमें कलर्स थोड़े से वॉश्ड आउट नजर आते हैं। तो यहां पे मैं आपको रेकमेंड करूंगा आप LG UM7290 को भी कंसीडर कर सकते हैं। सैमसंग की टीवी और LG की टीवी में मेजर फर्क पैनल का होता है। LG IPS पैनल के साथ आता है जिससे व्यूइंग एंगल्स बेहतरीन होते हैं। सैमसंग VA पैनल के साथ आता है जो आपको हाई कॉन्ट्रास्ट रेशियो देता है। टेक्निकली लो लाइट में अगर आप टीवी देखते हैं तो VA पैनल बेटर एक्सपीरियंस देता है। ब्राइट लाइट में अगर आप टीवी देखते हैं तो IPS पैनल आपको बेटर एक्सपीरियंस देता है। तो इस हिसाब से आपको डिसाइड करना है आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आपको उस हिसाब से या तो LG UM7290 लेना चाहिए या फिर सैमसंग की AUE70 लेना चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक बात और ऐड करना चाहूंगा, अगर आप ऑडियो की सोच रहे हैं तो यहाँ पे LG UM7290 आपको बेटर ऑडियो देगा कंपेयर टू सैमसंग की क्रिस्टल टीवी AUE60 या फिर AUE70। तो अगर आपके पास साउंड बार या होम थिएटर पहले से पड़ा हुआ है तो ये आपके लिए मैटर नहीं करेगा। लेकिन अगर आपके पास साउंड बार होम थिएटर नहीं है तो इस बात का भी आप ध्यान रखिए और फिर डिसीजन लीजिए। इसके बाद जो अगला सवाल है शुभम अग्रवाल जी का, ये पूछते हैं सर मोटोरोला रेवू और ZX Pro 43 इंच कौन सा लेना चाहिए। देखिए दोनों टीवी की पिक्चर क्वालिटी लगभग सेम ही है। मोटोरोला रेवू लुक्स में बेटर लगता है, तो यहाँ पे अगर आपका बजट थोड़ा सा ज्यादा है तो आप मोटोरोला रेवू के साथ ही जाएं, वो काफी अच्छा आपको लुक्स देगा। पिक्चर क्वालिटी जैसे मैंने कहा सेम ही है, लेकिन ओवरऑल एक्सपीरियंस आपको रेवू में थोड़ा सा बेटर मिलेगा, लेकिन उसके लिए आप थोड़ा सा प्रीमियम भी पे कर रहे हैं। इसके बाद जो अगला सवाल है सैयद फराज जी का, सर कैन यू प्लीज टेल और सजेस्ट मी 55,000 का 55 इंच LG LED प्रोडक्ट, कैन आई गो विद UN73 मॉडल। डेफिनेटली सैयद जी UN73 मॉडल 55 इंच आपको 55,000 में मिल जाता है, आप डेफिनेटली उसके साथ जा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया टीवी है, आपको बिल्कुल भी कोई और प्रोडक्ट सोचने की जरूरत नहीं है। अंशुमन बारिक जी पूछते हैं प्लीज सजेस्ट वन साउंड बार अंडर 15,000 एंड अनदर अंडर 10,000, ओनली क्राइटेरिया इज वॉइस क्लैरिटी। देखिए अंडर 15,000 तो आपको सोनी का S20R आता है, आपको उसमें एक्स्ट्रा स्पीकर्स भी मिलते हैं। साउंड बार होम थिएटर सिस्टम है, वो बेस्ट है वॉइस क्लैरिटी के लिए, म्यूजिक के लिए। आप आंख बंद करके वो ले सकते हैं, आपको शायद वो 12-13,000 तक में भी मिल सकता है इस सेल में, तो वो बेस्ट रहेगा अंडर 15,000। अंडर 10,000 में एक्चुअली काफी ऑप्शंस आ जाते हैं, काफी कट टू कट कॉम्पिटिशन है। तो यहां पे मैं आपको रेकमेंड करूंगा JBL का आप ले सकते हैं। S110 मॉडल शायद नाम है, एग्जैक्ट मॉडल क्या है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, जरूर जाके चेकआउट करना। 110% 110 ही है, लेकिन एग्जैक्ट मॉडल नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये आपको शायद 8 से 9,000 रुपए में मिलता है, तो वो भी आप ले सकते हैं। ये अंडर 10,000 में वन ऑफ द बेस्ट है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा अंडर 10,000 थोड़ा सा टफ कॉम्पिटिशन है, ब्लॉकपंक का भी अच्छा आता है, लेकिन JBL मेरे हिसाब से थोड़ा सा बेटर है। लेकिन अंडर 15,000 एक ही विनर है, आपको आंख बंद करके सोनी S20R ही लेना है। इसके बाद जो अगला सवाल है कैलाश जी का, ये पूछते हैं हेलो सर आई एम लुकिंग फॉर अ बजट QLED, कैन यू प्लीज सजेस्ट वन, इज MI QLED गुड। देखिए
बजट QLED में ना दो ऑप्शंस आते हैं, आपको TCL के QLED टीवीज आते हैं और आपको MI QLED आता है। ऑनेस्टली अगर आप मुझसे पूछे तो मैं आपको ये दोनों टीवीज रेकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन अगर आपको इन दोनों में से या बजट में ही QLED चाहिए तो MI QLED TCL QLED से थोड़ी सी बेटर पिक्चर क्वालिटी देता है। लेकिन अगेन मैं कह रहा हूं मैं इन टीवीज को रेकमेंड नहीं कर रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे जो ब्राइटनेस लेवल्स हैं स्पेशली MI QLED के बहुत ही कम है। हालांकि कलर्स आपको वाइब्रेंट दिखते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ चीजें हैं जो मुझे इतनी पसंद नहीं आई है। मैं इससे तो अच्छा दूसरी टीवीज लूंगा इस प्राइस सेगमेंट में। हालांकि वो QLED नहीं है, लेकिन आपको बेटर पिक्चर क्वालिटी देंगे। आपको सैमसंग की और LG की जो टीवीज हैं जो आपको सेम प्राइस सेगमेंट में आती हैं, वो आपको बेटर पिक्चर क्वालिटी देंगे। जैसे कि LG UN7300 अगर आप लेते हो, सिमिलर प्राइस सेगमेंट में आएगा, लेकिन उसमें आपको बेटर पिक्चर क्वालिटी दिखेगी। अगर आप दोनों टीवीज को साइड बाय साइड रखेंगे, MI QLED और LG की टीवी, आप LG टीवी में ज्यादा एंजॉय करेंगे। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। राहुल जी पूछते हैं, हाय मनु, सम आइडिया ऑन लेटेस्ट टैबलेट्स प्लीज अंडर 30,000। अंडर 30,000 iPad mini बेस्ट चॉइस होगा। हालांकि आपको 2020 का मॉडल शायद नहीं, 2019 का मॉडल तो मिल जाएगा, लेकिन वो भी लाजवाब टैबलेट है। अगर आप एंड्रॉइड का लेना चाहते हैं तो सैमसंग A7, वो आपको आई थिंक 20,000 या 18 to 20,000 के रेंज में मिल जाएगा। एंड्रॉइड में वो ही मेरे हिसाब से बेस्ट है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा आप iPad mini को कंसीडर कीजिए, वन ऑफ द बेस्ट टैबलेट है। हालांकि 2019 का है, लेकिन जो एक्सपीरियंस आपको उसमें मिलेगा वो लाजवाब होने वाला है। अगला सवाल है प्रेमानंद MG का, एनी डिस्काउंट ऑन G-Shock वॉच प्लीज मेक अ वीडियो। प्रेमानंद जी, डेडिकेटेड वीडियो तो अभी मैं नहीं बना सकूंगा, लेकिन G-Shock वॉचेस पे अप टू 30% का डिस्काउंट मिल रहा है, और अगर आप क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का भी डिस्काउंट मिल जाएगा। HDFC डेबिट या क्रेडिट कार्ड, तो एडिशनल 10% का भी डिस्काउंट मिलने वाला है। कौन कौन से वॉचेस जो हम रिकमेंड कर रहे हैं और किन किन पे सबसे ज्यादा डिस्काउंट है, उनके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। अगला सवाल है पार्थव जी का, ये पूछते हैं, सर बेस्ट 1.5 टन नॉन इन्वर्टर AC अंडर 35,000। बेस्ट 1.5 टन नॉन इन्वर्टर AC अंडर 35,000 आपको डाइकन का लेना चाहिए। एग्जैक्ट मॉडल नंबर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसके अलावा अगर आप अपना बजट थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं तो मित्सुबिशी पे थोड़ा सा डिस्काउंट ज्यादा मिल रहा है। हालांकि वो महंगे हैं, लेकिन उस पर डिस्काउंट मिल रहा है, वो आपको बेटर क्वालिटी देगा। लेकिन अगर आप बजट बढ़ा सकते हैं तो ही उसे कंसीडर कीजिए। 35,000 के प्राइस सेगमेंट में डाइकिन आपको बेस्ट क्वालिटी दे देगा। इसके बाद जो अगला सवाल है वो है रजत जी का, ये पूछते हैं, सर बेस्ट रेफ्रिजरेटर, 2 डोर रेफ्रिजरेटर अंडर 25,000। अंडर 25,000 बेस्ट 2 डोर रेफ्रिजरेटर्स पे हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, यहाँ पे लिंक आ जाएगा, जरूर जाके चेकआउट कीजिए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी मैं उन सारे रेफ्रिजरेटर्स के लिंक्स डाल दूंगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। दोस्तों, तो इस वीडियो को यहीं पे अंत करते हैं। अगले हफ्ते में आपको कई और वीडियोस देखने को मिलने वाले हैं, और अगर आपको कुछ सवाल सुझाव है तो कमेंट सेक्शन भर दीजिए। हर एक सवाल का मैं जवाब देने वाला हूं इस वीडियो के नीचे विद इन 24 to 48 आवर्स। तो जो भी सवाल है पूछ लीजिए, सबके जवाब मिलने वाले हैं। इस वीडियो को यहां पे अंत करते हैं, जैसे कि मैंने कहा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर करना नहीं भूलिए, और जो लोग नए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे लाल सब्सक्राइब का बटन दबाकर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ। जैसे मैं हमेशा कहता हूं, स्टे हेल्दी, स्टे मोटिवेटेड। जय हिंद।